क्या कर रहा है भाई? क्या हो गया क्या कर रहे हो यार? यार? सूरज सामने आ गया था ना, छींक आ गई मेरे को क्या ना, मतलब जुकाम है ना छींक आ रात गई? से यार मेरे इधर छींक आनी को। रात चाहिए को आपको। बारिश में नहाया था, जुकाम हो गया तो तो जाओ सूरज ना यार, उधर जाके नहाओ यार। बारिश में नहा चुका हूँ। अच्छा तो लेकिन फिर अब छींक आ गई तो क्या करूँ, सूरज यार सामने आ छींक गया। आ गई, मेरे ऊपर छींक आनी है तेरे को भाई। उधर जाके छींक अरे यार। भाईजान, अभी छींक का थोड़ी भरोसा है, कहाँ आएगी। आ यार गई, आ आगे गई। पीछे जाके छींक कर यार, मेरा दिमाग नहीं खराब कर भाई। अरे निकल इधर भाईजान, से। तो मैंने तुमको क्या कर दिया। जाओ यार, जाओ इधर से, दिमाग नहीं खराब कर। रुक गई, रुक गई, रुक गई, नहीं आई, नहीं। अभी दोबारा बचे। से छींक आई ना हाँ। तो मैं तेरी बुरी हालत करूंगा। जा ओके, निकल इधर से। ठीक है, जाओ। ठीक है। अच्छा अच्छा, क्या हो गया? तुझे बोला तो है क्या हो गया? क्या इधर भाईजान? नहीं करना। क्या किया मैंने इधर इधर क्यों यार? छींक कर रहे? यार हो जाती है गलती क्या यार। मतलब हो जाती है? चल निकल। अच्छा अच्छा ना भाई, मजाक कर रहा हूँ, मजाक। अच्छा मजाक कर रहा हूँ, क्या हो गया यार? यार दोबारा इधर मजाक नहीं कर यार। क्या मजाक तू? मजाक कर रहा हूँ। अच्छा हट ना। पीछे हो।